नमस्कार, मैं निरुपमा अग्रवाल राघव कलर्स पेज की साई रसोई में आपका स्वागत करती हूँ। हम बनाने जा रहे हैं वर्मीसेली की खीर। छोटी चम्मच में घी डालूंगी कढ़ाई में। वर्मीसेली जवा उनको मैं डालूंगी इसमें और इन्हें सिम गैस पे हम लो मीडियम गैस पे भूनेंगे धीरे धीरे गोल्डन ब्राउन होने तक। धीरे धीरे गोल्डन ब्राउन सी हो गई हैं। थोड़ा सा और हमें ब्राउन करना है इन्हें। सारा दूध डालेंगे, किशमिश डालूंगी, थोड़े से मैं काजू, थोड़े से बादाम, थोड़े से पिस्ता और इसे भी हिलाते रहेंगे हम। ये इलायची का पाउडर जो मैंने लिया है चीनी के साथ, केसर वाला दूध, ये ढक दे रही हूँ जिससे अच्छे से ये फूल लेंगी। चलिए देखते हैं, 5 मिनट हो गए, हमारी पक गई है खीर। लगातार चलाते रहिए और चीनी को इस तरह से डालिए।